दोस्तों, आज आपके लिए हम नया एक वीडियो लेके आए हैं। देखिए, हमारे पास ये सोनी कार स्टीरियो है। देखिए, ये मॉडल नंबर इसमें लिखा हुआ है XRCA360X सोनी एक्सप्लोड है। ठीक है, ये इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा होता है। ठीक है, इसको देखिए, सामने का सब कुछ खोल खाल के रख दिया है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो हम इसको लाइन देंगे। लाइन देने के बाद कस्टमर ने बोला है इसमें साउंड नहीं आता है। ठीक है, कोई ऑडियो नहीं है इसमें। तो हम इसको आज रिपेयर करेंगे और साउंड क्यों नहीं आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है, हम आज इसको रिपेयर करेंगे। पहले इसको लाइन देंगे। लाइन देने के लिए ये हमने 12 वोल्ट का एडेप्टर ले लिया है। ठीक है, तो इसको हम प्लग में लगा देते हैं। ये देखिए, ये ऑन हो गया। ठीक है, तो इसके लिए हमने एक स्पीकर भी लगाया हुआ है। देखिए, स्पीकर का कनेक्शन भी इधर छोटा सा स्पीकर हमने लगा के रखा हुआ है, ये वाला। ठीक है, अगर साउंड आएगा तो स्पीकर में साउंड सुनाई देगा। देखिए, इसमें कोई साउंड नहीं है, कोई साउंड नहीं है। तो इसको हम देखेंगे इसमें ऑडियो आता है कि नहीं। हम इसका पहले खोलते हैं, खोलने के बाद देखते हैं इसको कैसे रिपेयर करते हैं। तब तक आप चैनल पे बने रहिए और लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत सारा आइडिया हम दे रहे हैं लोगों को। ठीक है, आप भी चैनल पे बने रहे और मेरे से बहुत सारा आइडिया आप ले सकते हो। ठीक है, तो देखिए, यूट्यूब पे बहुत सारा फ्रॉड लोग आलतू फालतू वीडियो डालते रहते हैं, कोई काम का नहीं है। तो हमारा वीडियो में आप खुद ही देखिएगा हम कितना नॉलेजफुल वीडियो यूट्यूब में डालते हैं। ठीक है, तो हम अभी हमारा कैमरे को सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे इसको खोल करके क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो पहले हम कैमरे को सेट कर लेते हैं। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लेते हम। ठीक है, तो आपसे गुजारिश है सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हम पहले कैमरे को सेट कर लेते हैं। दोस्तों, हमने देखिए कनेक्शन भी बराबर किया हुआ है। यहाँ पे हमने दो वायर क्यू लगाया है। देखिए, ये दोनों नेगेटिव, ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। ठीक है, तो ये दोनों हमेशा पॉजिटिव में ऐसे लगाना पड़ता है अगर आप एडेप्टर से इसको ऑन करते हैं तो। ठीक है, तो हम पहले इसको खोल लेते हैं। तो खोलने के बाद मिलते हैं। हमने ऊपर का ढक्कन हटा लिया, ये नीचे का ढक्कन है तो ये भी हमने हटा दिया। तो हमने इसका चेंजर को भी निकालना होगा, क्योंकि ये कैसेट का सिस्टम है, जो पहले कैसेट लोग चलाते थे उसका सिस्टम है। ये भी हमको निकालना होगा। तो इसका जो स्क्रू लगा है वो हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों, हमने इसका सारा कुछ, ये कैसेट का चेंजर हमने खोल दिया। तो इसका हम पहले बोर्ड निकालेंगे। ये हम पहले इसका पैनल निकाल लेते हैं। इसका सामने का हमने सब कुछ खोल दिया है। तो इसका बोर्ड निकालने के लिए स्क्रू भी खोलना होगा। तो इसका स्क्रू भी खोल लेते हैं। इसको अच्छी तरह से सब नट वगैरह आपको खोल लेना होगा। ठीक है, खोल लेने के बाद इसको बोर्ड निकालेंगे। ये हमने स्क्रू भी खोल दिया है, ये हमारा बोर्ड भी निकल गया। ठीक है, देखिए एक ऐसा सिस्टम है इसमें।
तो हम पहले इसमें लाइन देंगे। ये हमने इसका एडाप्टर कनेक्शन कर दिया है। तो हम इसको अभी लाइन देंगे और वोल्टेज चेक करेंगे। इसमें वोल्टेज बराबर मिल रहा है कि नहीं हम पहले देख लेते हैं। इसका पॉजिटिव लाइन ये है, इसका पॉजिटिव, ठीक है, इसमें 12 वोल्ट आ गया। ये इसका 12 वोल्ट जो स्विचिंग करने के बाद चलता है वो वाला 12 वोल्ट है, ठीक है। तो हम देखेंगे यहाँ से जो ट्रैक आ रहा है, ये ट्रैक, इस ट्रैक में वोल्टेज नहीं है, ठीक है। ये इधर 12 वोल्ट आ रहा है, इस ट्रैक में वोल्टेज नहीं है, देखिए, ठीक है। इस ट्रैक को हमको बनाना होगा। तो पहले हम यहाँ पे इस ट्रैक में वोल्टेज क्यों नहीं है हम देख लेते हैं। यहाँ से जो ट्रैक आया था ये ट्रैक हमारा जल गया है। तो ये ट्रैक कहाँ पर जाता है, यहाँ पे एक डायोड है, यहाँ पे इस डायोड पे जाता है, ठीक है। तो हम पहले ये ट्रैक लगा के देखते हैं, मतलब एक वायर लगा के इसमें हम चेक करेंगे। लगाने के बाद हम देखेंगे इसमें साउंड आता है कि नहीं। तो दोस्तों चैनल पे बने रहिए और देखते रहिए और जितना चाहे शेयर करते रहिए ताकि आपके जैसा दोस्त लोग को ये वीडियो उनको भी मिले, वो लोग भी देख पाए। ये हमने इधर एक वायर लगा दिया है। फिर से हम इसका पैनल लगा के देखेंगे। साउंड आता है कि नहीं, देखिए अभी साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसमें कोई साउंड नहीं है, हालांकि हमने इसका वॉल्यूम फुल कर दिया है। देखिए इसमें जो स्विचिंग में जो क्लिक होता है उसका साउंड आता है, लेकिन साउंड नहीं आता है, ठीक है। इधर कोई साउंड नहीं है। तो हम फिर से इसका वोल्टेज चेक करेंगे, इसमें साउंड क्यों नहीं आ रहा है। यहाँ पे एक रेगुलेटर आईसी है, इसमें वोल्टेज नहीं है। यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई जा रहा है, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो ये रेगुलेटर आईसी तो हमें नहीं मिलेगा, ठीक है। ये रेगुलेटर आईसी हमें नहीं मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, उधर हम एक दूसरा चीज़ लगाएंगे। तो पहले हम इसका जो वायर है उसको अच्छे से लगा देते हैं।
फिर से ऑन हो गया। इसमें कोई वोल्टेज नहीं है और इनपुट में वोल्टेज है इसका, ठीक है। इसका जो इनपुट है यहाँ से आ रहा है, उधर से हमें इनपुट मिल रहा है, लेकिन आउटपुट में वोल्टेज नहीं है। देखिए 2 वोल्टेज दिखा रहा है, इधर भी 2.2 वोल्टेज हमें दिखा रहा है। मतलब ये 2.2 वोल्ट में तो काम नहीं करेंगे, ठीक है। इधर आईसी में ऑडियो है, लेकिन प्री एम्पलीफायर में कोई ऑडियो नहीं है। इधर प्री एम्पलीफायर में ऑडियो होना चाहिए, तभी हमारा वर्क करेगा। ठीक है, इधर थोड़ा थोड़ा ऑडियो हमें मिल रहा है, ये आईसी का ऑडियो है। प्री एम्पलीफायर में ऑडियो नहीं है। देखिए इधर प्री एम्पलीफायर होता है, इधर ऑडियो होना पड़ेगा, तभी ये काम करेगा, ठीक है। तो हमारा क्या है, इसमें प्री एम्पलीफायर में काम नहीं कर रहा है, तो हम इसके लिए एक जुगाड़ लगाएंगे, ठीक है। तो उस तरफ हम उसको घुमा के देखते हैं। तो पहले बंद करते हैं। यहाँ पे जो स्पीकर लाइन वगैरह है तो हम इसको अलग कर लेते हैं, नहीं तो शॉर्ट होगा और हमारा स्टीरियो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी आप काम करोगे तो ये सब वायर को अच्छे से हटा लीजिएगा, नहीं तो फिर से आपको मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने इसको हटा लिया। इसमें क्या है, ये जो ट्रैक है, यहाँ पे जो जंपर दिया हुआ है, ये जंपर हमारा कहाँ गया। ये जो रेगुलेटर आईसी दिया है, यहाँ से एक जंपर आता है। जंपर आने के बाद यहाँ से देखिए, यहाँ पे जो ट्रैक है, ये वाला ट्रैक हमारा इनपुट है, मतलब आउटपुट है, सॉरी, ये इनपुट है, ये आउटपुट है। ये आउटपुट में हमें 8 वोल्ट सप्लाई मिलना चाहिए। यहाँ से जा करके देखिए, यहाँ से जा करके यहाँ पे आता है। यहाँ आने के बाद यहाँ पे जाता है, उसके बाद यहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए, जो 8 वोल्ट सप्लाई हमें देना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए, ये एलएम तो हमें नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे हमें दूसरा एलएम लगाना होगा। दूसरा एलएम हम लगा लेते हैं, ठीक है। ये ट्रैक में हमें वोल्टेज मिलना चाहिए, तभी ये वर्क करेगा। तो उसके लिए हमने एक 8 वोल्ट का एलएम लेना है, ठीक है। ये देखिए हमारे पास पुराना पड़ा हुआ था, ये 8 वोल्ट का एलएम है। तो हम इसको इधर पहले लगा के देखेंगे, ठीक है। ये 8 वोल्ट का एलएम है, यहाँ पे 12 वोल्ट देने से 8 वोल्ट निकलता है, ठीक है। तो हम इसको, बीच वाला पॉइंट हमें ज़रूरत नहीं है, तो इसको हम यहाँ पे कहीं पे लगा देते हैं अच्छे से। इधर भी देखिए, इधर हीटसिंक है आईसी का, तो यहाँ पे हम इसको बिठा देंगे। पहले एलएम को हम यहाँ पे बिठा लेते हैं अच्छे से। यहाँ पे सोल्डरिंग करके बिठा देना होगा, तभी अच्छा होगा। देखिए दोस्तों, हमने इस एलएम को यहाँ पे सोल्डरिंग करके बिठा दिया। तो हम क्या करेंगे, अभी हमारा जो 12 वोल्ट सप्लाई है वो हम इस एलएम पे दे देंगे। तो 12 वोल्ट हमें कहाँ से मिलेगा वो भी हम दिखा देते हैं आपको।
हमारे चैनल पे कोई डुप्लीकेट वीडियो हम कभी नहीं बनाते हैं। जो भी बनाते हैं ओरिजिनल बनाते हैं। हमारा LM में हमने इनपुट कनेक्शन कर दिया। अभी हम देखेंगे यहाँ पे 12 वोल्ट कहाँ पे आ रहा है, तो आप देखते रहिए। मीटर की तरफ देखिएगा, ये हमारा ग्राउंड है और ये हमारा 12 वोल्ट सप्लाई है। ठीक है, हमें 12 वोल्ट इस डायोड के पिन में हमके 12 वोल्ट लगा देना है। तो हम यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो पहले इसको बंद कर लिया, इसमें हम सोल्डरिंग कर देंगे अच्छे से। ये देखिए हमारा 12 वोल्ट इधर कनेक्शन हो गया है। दोस्तों उस साइड का जो LM था वो हमने एक पिन खोल दिया है, क्योंकि हमें LM का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो यहाँ से हमें 8 वोल्ट सप्लाई का वायर भी काट लेना है। अच्छा, फिर से हम इसको लाइन देंगे। लाइन देने के बाद हम यहाँ से जो LM से जो आउटपुट वोल्टेज निकल रहा है वो कितना निकल रहा है वो पहले चेक करेंगे। ये देखिए हमें 8 वोल्ट बराबर मिल रहा है। ठीक है, तो हम इस 8 वोल्ट को कनेक्शन कर देंगे और फिर से हम चेक करेंगे हमारा ऑडियो आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर इसमें वोल्टेज का प्रॉब्लम है तो 100% आ जाएगा। इस वायर को अच्छे से ले लेना होगा ताकि किसी चीज़ से ना टकराए। ये हमने इसमें सोल्डरिंग कर दिया है। तो हम अभी चेक करेंगे। फिर से हम इसको लाइन देंगे। पहले हमने इसका पैनल लगा लिया, देखेंगे वायर इसका कहीं पे जुड़ा हुआ तो नहीं है, कोई लाइन एक दूसरे से जुड़ा हुआ तो नहीं है। तो हमने देखिए लाइन भी दे दिया, ये ऑन भी हो चुका है। अभी हम इसमें वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए हमें 8 वोल्ट सप्लाई इधर भी ड्रॉप नहीं हो रहा है, वो 8 वोल्ट सप्लाई हमें मिल रहा है। तो हम साउंड दे दिया। ये देखिए हमारा ऑडियो भी आ गया अच्छे से। ये देखिए ये एक साइड हो गया, दूसरा साइड भी शायद ओके ही होगा। दूसरा साइड के लिए हमने एक स्पीकर ले लिया इधर, इसको भी इधर जोड़ के देखते हैं इसमें ऑडियो आता है कि नहीं, वो भी आपको सुनाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमने दूसरी तरफ स्पीकर भी लगा लिया है। देखिए एक तरफ ये वाला है, एक तरफ ये वाला है, दूसरी तरफ ये वाला है। ठीक है, ऑडियो हमारा बन गया है। अभी यहाँ पे जो कोई भी हो इसमें ब्लूटूथ लगा सकते हैं, चिप्स लगा सकते हैं। ठीक है, ब्लूटूथ USB किट भी लगा सकते हैं। ये हमारा साउंड का जो प्रॉब्लम था
हमने इसमें सॉल्व कर दिया है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और मेरे चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े रहिए। ठीक है, थैंक यू।